हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि ऑनर प्ले का ऑडियो क्वालिटी कैसा है और इसका यूज कैसे करते हैं। और आप अगर मानते हैं ये कि ऑनर प्ले का साउंड क्वालिटी थोड़ा सा डॉल है, तो आप कैसे इसको यूज करके अच्छा साउंड क्वालिटी पा सकते हैं, कैसे सेटअप कर सकते हैं मैनुअली इसको। तो इसके लिए पहले आप म्यूजिक पे जाइए। म्यूजिक पे जाने के बाद एक सॉन्ग को बजाइए। और हाँ, यहाँ पे सेटअप करने से पहले आप हेडफोन लगा लीजिए, नहीं तो ये सेटअप हाइड हो जाएगा। और एक सॉन्ग को प्ले कीजिए, जो भी सॉन्ग आप सुनना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सॉन्ग प्ले अभी हुआ है और यहाँ ऊपर में एक गोल सा बटन है। इसको आप क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे ऑटो, 3D ऑडियो, नेचुरल, स्टैंडर्ड। और यहाँ पे नीचे है हेडसेट टाइप। यहाँ पे आप अपना हेडसेट भी बदल सकते हैं। जो हेडसेट आप यूज करते हैं, ईयरफोन यूज करते हैं, उसी की तरीके से, जैसे ये बॉड, ईयरबॉड, इन ईयर वाला, ईयरबॉड्स वाला, हेड माउंटेड वाला। और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। जो भी ईयरफोन आप यूज करते हैं, इसको क्लिक करके आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर आप यहाँ पे ऑटो मोड में जा सकते हैं, 3D ऑडियो में भी जा सकते हैं। और जो हेडसेट आपने यूज कर लिया है, आप कैसे उस साउंड को सुनना चाहते हैं, जैसे नियर, दोनों कान के आजू बाजू से बजने लगेगा वो साउंड। और यहाँ पे फ्रंट, ऐसा लगेगा कि आपके आगे बज रहा है, जैसे आपके गले में बज रहा है वो म्यूजिक। और वाइड, वाइड जो है कि बहुत दूर से आ रहा है म्यूजिक, ऐसा लगेगा आपको। और ग्रांड, ग्रांड जो है वो है कि हॉल की तरह, जो चारों तरफ से आ रहा है साउंड, ऐसा लगेगा। तो बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है, आप कहीं से भी यूज करके आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो लोग ये मानते हैं कि ऑनर प्ले इतना अच्छा साउंड नहीं देता है, तो वो गलत है। आप इसको यूज करके मैनुअली इसको सेटअप करके कोई भी साउंड यूज कर सकते हैं। और इसका बहुत ही अच्छा साउंड है। 3D क्वालिटी, जो 3D ऑडियो इसमें दिया गया है, बहुत ही अच्छा बेस भी निकलता है। तो आप इसको यूज करिए और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको अच्छा लगा साउंड या नहीं। और ये वीडियो मेरा अगर पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को लाइक भी कीजिए वीडियो को, और शेयर भी करना मत भूलिए। थैंक यू। Raindrop, drip, drop top, top smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that.